जैसा कि आपको मैं बता दूं, ये हमारे रज्जाक चचा है और ये फ्रिज धो रहे हैं। ये ओनर है दुकान के, 3 दुकान के मालिक हैं और ये फ्रिज धो रहे हैं। तो इनसे ही कुछ बातें करेंगे कि सेफ होना और जो अपना हेल्पर रहते हैं काम करने में अंतर क्या रहता है। तो आप कुछ बताना चाहते हो? बताने कि अपना काम आपको करना चाहिए। अपना काम में शर्म क्या है? इसी से आगे तो आदमी होता है। बराबर सेठ बन गया, वो काम क्या करेगा? बराबर है। देखो, अपना काम खुद करना चाहिए, दूसरे के सहारे नहीं रहना चाहिए। जो बोल रहे हैं, कोई भी काम हो अपना खुद करो। तो ये इनसे हम लोग सीखते हैं इनसे कि कोई भी काम हो इसमें शर्म नहीं करना चाहिए। तो ये देखो, ये देखो पूरा एकदम धो रहे, पूरा क्लीन कर रहे हैं। इनकी बड़ी दुकान भी है, पूरा देख रहे हो, पूरा पीछे दुकान दिख रहा है। किसी को भी फ्रिज चाहिए, वॉशिंग मशीन चाहिए, एसी चाहिए तो संपर्क करिए। और होलसेल भी रेट में देते हैं, वो भी लो प्राइस में। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।